राधे राधे फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे जयराम जोत की रसोई में। तो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज हम आंवले का खट्टी मीठी चटनी बनाएंगे। बहुत टेस्टी लगती है ये चटनी खाने में। तो इधर हमने आंवले को ले लिया है, इसे हमने धो लिया है। धो करके हम साफ कपड़े से पोंछ लेंगे। आंवले को हम बड़े वाले ही लेंगे, जिससे इसमें कसैलापन कम होता है। अब इसे हम ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे इस तरीके से। थोड़ा समय ज़्यादा लगेगा, लेकिन इस तरीके से हम ग्रेट कर लेंगे। बहुत हेल्दी होता है ये आंवला खाने में। तो देखिए, सभी आंवले को हमने ग्रेट कर लिया है। और इधर हमने गुड़ को बारीक कट कर लिया है, और एक टुकड़ा है अदरक का, इसे भी हमने ग्रेट कर लिया है। और इधर हम कढ़ाई चढ़ा देंगे और इसमें हम आंवले को डाल देंगे। तो इसे हम इस तरीके से चलाते रहेंगे। अब इसमें हम गुड़ को डाल देंगे। आप चाहें तो आधा गुड़ डालें, आधा चीनी डाल सकते हैं, लेकिन हमने इसमें 1 कटोरी गुड़ डाल दिया है। और इसमें हम 2 चम्मच है मिश्री डाल देंगे। अब इसे हम चला देंगे। तो देखिए, अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। और इसे हम धीमी आंच पर पकाएंगे। अब इसमें हम अदरक को डाल देंगे। आप चाहें तो सौंठ डाल सकते हैं। इसे भी हम मिला देंगे। तो देखिए, इसका कलर चेंज होने लगा है। ऐसे हम इस तरीके से चलाते रहेंगे। अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। तो हमने थोड़ी सी है हल्दी पाउडर डाल दी है। और इसमें हम 1 चम्मच है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, इससे कलर अच्छा आता है। 1 चम्मच है इसमें हम काला वाला नमक डाल देंगे। और इस तरीके से आप बनाएंगे तो इसे आप सालों साल स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। ये सर्दी खांसी में बहुत फ़ायदेमंद होता है आंवले का ये खट्टी मीठी चटनी। अब इसमें हम भुना हुआ 1 चम्मच जीरा डाल देंगे। अब इसे हम मिला लेंगे अच्छी तरीके से। तो देखिए, अच्छी तरीके से हमने मिक्स कर दिया है मसाले को। बहुत लोग इसे छुंदा भी कहते हैं। तो देखिए, आंवले की खट्टी मीठी चटनी हमारा बनकर तैयार है। इससे आप रोटी पराठा किसी के साथ खा सकते हैं, बहुत अच्छा लगेगा। ये आंवले की चटनी खाने में हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। बच्चे हों या बड़े, सभी को बहुत पसंद आएगा। इस तरीके से आप बनाएंगे, बहुत ही आसान तरीका है। ये आंवले की चटनी आप 1 चम्मच सुबह में खा लेंगे तो पूरे दिन एनर्जी से भरपूर, और ये खांसी में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। विटामिन से भरपूर होता है ये आंवला। इस स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक होता है आंवला हमारे शरीर के लिए। तो फ्रेंड्स, आप लोग भी ट्राई कीजिएगा, इस तरीके से आंवले की खट्टी मीठी चटनी बनाकर खाइएगा, सभी को बहुत पसंद आएगा।
तो फ्रेंड्स, आप सभी को ये वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आप सभी को मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए सभी को राम राम।